हेलो गाइस, ये देखिए बंदर। ये हम लोग छत पे है। हम लोगों ने भी इसको इससे पहले एक टमाटर खिलाया था, सोचा एक और खिला दे रहे। बहुत भूखा आया है, बहुत देर से खाया जा रहा है। गेहूँ भी, टमाटर भी अभी डालता है। देखिए गेहूँ खा रहा है। भैया टमाटर फेंक दो। देखो मेरा भैया टमाटर फेंकेगा। ये उसके बाद टमाटर चला गया। अरे पूरा मुंह में डाल के भागने लगा। नहीं, वो आधे थे तो एक एक करके फेंका मेरे भाई ने। उसने एक ही बार में दोनों को खा गया। डर गया था वो देख के। ये वो भागने वाला था लेकिन भागा नहीं।